गल बाई जी सारिਆਂ ਨੂੰ BRAR ट्रैक्टर वर्कशॉप पिंड ढुड्डी तो आप जी बंपर तैयार किया देख सकते हैं sonalika60 दे फिनिशिंग देख सकते हैं। जिस भी किसी ने बई तैयार करवाना हो कंटैक्ट कर सकता, तो जिदा का भी तैयार करवाना हो हैवी कराना या सिर्फ शेप देनी है तो वेट लाइट रखना हौला रखना बंपर शेप आही देनी है वो भी हो सकता। जिदा का भी अगला कहूगा उदा का ही तैयार हो जाएगा वधिया।